जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। तो ये जो आज का वीडियो है ये टाइपिंग एक्सपीरियंस के रिलेटेड है, जो एयरफोर्स एलडीसी सुब्रतो पार्क में हुआ था टाइपिंग टेस्ट। तो उसी से रिलेटेड है। एक वीडियो पिछले वीडियो पे मेरे कमेंट आया था एक भाई का कि भाई क्या टाइपिंग का क्या सीन था, क्या सब था, वो सब बताओ अपना फिर एक्सपीरियंस शेयर करो। तो इसीलिए वीडियो बना रहे हैं। और जो भाई लोग नए लोग हैं चैनल पर तो वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप सभी को मालूम होगा कि जो इसका रिटन एग्ज़ाम हुआ था सुब्रतो पार्क का सेंट्रल अकाउंट ऑफिस का 14 दिसंबर और 15 दिसंबर को हुआ था, जैसा कि आप देख सकते हैं लिखा हुआ ऊपर। और उसका रिज़ल्ट आ गया था 26 दिसंबर को। और उसके बाद 28 जनवरी को आपको पूरा एक महीना मिला था टाइपिंग के लिए। तो 28 जनवरी अभी जो उसका टाइपिंग टेस्ट हुआ है, तो सबसे पहले उसमें रिपोर्टिंग टाइम जो था 7:30 बजे का था। तो हम लोग वहाँ मतलब मैं अकेले ही था, हम अकेले वहाँ पहुँच गए। 7 बजे तक पहुँच गए थे। और उसके बाद काफ़ी बच्चे आना शुरू हो गए थे धीरे धीरे। तो 7:30 पे उन्होंने एग्जैक्ट एंट्री शुरू कर दी थी। तो सबसे पहले उन्होंने गेट के बाहर एक बार चेक किया एडमिट कार्ड, मेन जो टाइपिंग वाला था। उसके बाद एंट्री दे दी। फिर गेट के अंदर एक टेबल लगी हुई थी, तो वहाँ पर चेकिंग हुई थी एडमिट कार्ड की। वहाँ पर उन्होंने दोनों एडमिट कार्ड मांगे थे, अपना रिटन वाला भी और जो अभी आया था टाइपिंग वाला भी, वो भी, और एक आधार कार्ड। उसके बाद हमें बस में बिठाया गया। फिर वहाँ पर ले गए जहाँ सारे बच्चों को इकट्ठा बैठाना था। तो लैब के पास में ही थी वो जगह। तो वहाँ पर 300 बच्चों का चेयर लगी हुई थी। 30 बच्चों का बैच एक रो बना हुआ था। एक रो में 30 बच्चे बैठे, 30 कुर्सी डली थी और 10 रो थी वो। तो 300 बच्चों की बैठने का इंतज़ाम था। तो फिर जब हम सारे बच्चे वहाँ आ गए, उसके बाद सीओ आए, उन्होंने ब्रीफ किया कि क्या रहेगा, कैसा क्या होगा। उसके बाद जब सारे बच्चे बैठ गए, फिर रो 1 को ले जाया गया टाइपिंग के लिए। फिर जब रो 1 आ गई थी तो रो 2 को ले जाया गया। उसके बाद रो 3 को, रो 4 को, इस तरह से सारी रो गई टाइपिंग के लिए। मेरा जो नंबर था वो रो 4 में था। तो जब 2 रो आ गई, दो रो के आने के बाद जो उनका रिज़ल्ट था तो एक साथ बताया गया कि जो बच्चे टाइपिंग पास नहीं कर पाए हो तो उन्हें तभी वहाँ से मतलब उन्हें कहा गया कि आप जा सकते हैं। तो फिर बस आई, वो उन्हें लेके चली गई धीरे धीरे करके, ऐसे सारे रोज़ के बच्चों को जो टाइपिंग क्लियर नहीं कर पाए थे। तो भाई मेरा तो हो गया टाइपिंग क्लियर। मेरी जो नेट स्पीड आई थी वो 41 की आई थी। हमने खुद ने उम्मीद करी थी कि इतनी आ जाएगी, मतलब ठीक था हाँ कि आ जाएगी, 35 से तो ऊपर ही आएगी। लेकिन और हमसे भी ज़्यादा आई थी काफ़ी बच्चों की, पता नहीं। और जब टाइपिंग देने गए थे तो सबसे पहले जो वहाँ पर लैब में जो सर थे, आलम नाम था उनका सर का, तो उन्होंने वहाँ पर ब्रीफ किया कि हमारा जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो टाइपिंग मास्टर पर होगा और एक आपको पैराग्राफ दिया जाएगा। पैराग्राफ क्या, वो पूरा एक लेसन होगा जो भी। तो हमें जो लेसन मिला था वो था कॉन्स्टिट्यूशन का, उसकी ड्राफ्टिंग और जो भी पूरा था उस मतलब कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में था वो पूरा। तो उन्होंने बताया कि कैसे क्या करना है। सबसे पहले जब आप उसको ओपन करेंगे तो न्यू यूज़र पे जाएंगे, फिर वहाँ अपना रोल नंबर लिखेंगे और अंडरस्कोर के बाद आप अपना नाम लिखेंगे। आप अपना नाम चाहे जैसे लिखें। लेकिन उनके बताने के बाद भी फिर भी बहुत सारे बच्चों ने वहाँ पर गलती कर दी थी, रोल नंबर नहीं लिखा था। कोई ने तो ABCD उल्टा सीधा टाइप कर दिया था। एक बच्चे ने तो अपना नाम ही गलत लिख दिया था। उसका रिज़ल्ट मतलब वो टाइपिंग पास कर गया था। फिर मतलब एक स्टाफ भी अच्छा था, उन्होंने ज़्यादा मतलब वो सब नहीं करा कि एक फिर सर आए थे, उन्होंने चिल्लाया था उसी बच्चे को जिसने गलती की थी, मेरे बैच में था रो 4 में। फिर उसके बाद जब सारी रो मेरे साथ वाली आ गई 3 और 4, तो फिर उनका रिज़ल्ट बताया गया। और उसके बाद DV कराने लगे साथ ही साथ वो, मतलब जब तक इधर टाइपिंग चल रही थी और वो DV भी चल रहा था।
और जो बच्चे हटा भी दिए जा रहे थे, तो इससे ये भी था, मतलब जो टाइपिंग पास नहीं कर पा रहे थे तो उन बच्चों को एग्ज़िट कराया जा रहा था कि आप जाएं। इससे ये भी था कि ये डीवी में टाइम कम लगा, फालतू की मेहनत भी बची कि भाई जब नहीं हो पा रहा तो डीवी कराए फ़ायदा क्या। फिर तो जिस दिन हमारा रिज़ल्ट सॉरी वो टाइपिंग टेस्ट हो रहा था, उसी दिन रिज़ल्ट भी आया था। इस क्या नाम, रेस को नहीं, रिकॉर्ड ऑफिस का, शायद रिकॉर्ड ऑफिस का, रेस कोर्स किसी का था, अभी देख के बता देंगे। तो हाँ, तो रिकॉर्ड ऑफिस का जो रिज़ल्ट आया था तो उसकी लिस्ट लगी हुई थी बच्चों की, और इस बार नाम भी साथ में थे, मतलब रोल नंबर, नाम। जो हमारा रिज़ल्ट आया था ये सेंट्रल अकाउंट्स ऑफिस का, तो उसने सिर्फ रोल नंबर दिए थे, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये सब इसमें ये 33,845 है, ये मेरा है। और बस फिर हम बाहर आ गए थे, तो सारे बच्चों को बाहर वापस कर दिया गया, सबके डॉक्यूमेंट्स चेक करके। डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या था, आधार कार्ड तो पहले वही देख लिया था, तब आधार कार्ड मांगा नहीं था। हाई स्कूल, इंटर की मार्कशीट और कास्ट सर्टिफिकेट, और एक्स्ट्रा क्वालिफ़िकेशन, या हाँ अगर एक्स सर्विस मैन है तो वो, डिसेबिलिटी है कोई तो उसका सर्टिफिकेट। यही सब चेक करने के बाद फिर हमें भी कहा गया कि अब आप जाएँ, आपका रिज़ल्ट जो है वो 14 फरवरी को आएगा, तो उसके लिए इंतज़ार कर रहे हैं। और एक जो लोग अभी भी वीडियो देख रहे हैं, तो जो लोग अभी भी साथ में बने हुए जो वीडियो देख रहे हैं, तो बात ये है, चलिए उसके लिए अलग से वीडियो बना देंगे। तो बस ये सिर्फ एक्सपीरियंस का था, तो वही है सर। मिलता है फिर अगली वीडियो में। धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट करें, अपना रोल नंबर, अपना आपकी कितनी स्पीड आई थी, जो पास कर चुके हैं टाइपिंग टेस्ट, तो अपना बताएं कि रोल नंबर बताएं, नाम बताएं कि टाइपिंग टेस्ट में कितनी स्पीड आई थी। भाई थैंक यू सो मच। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।